एवरीवन, कैसे हैं आप लोग। वेलकम टू माय चैनल। आज मैं आप लोगों को बताने वाली हूँ कि जो बॉर्डर वाली साड़ी है वो हम बॉर्डर के साथ कैसे पहनते हैं और कुछ नया यूनिक वाटरफॉल स्टाइल आपको बताने वाली हूँ जो आप पार्टियों में ट्राई करके यूनिक दिख सकती हैं। तो आइए स्टार्ट करते हैं। ये हमारा बेसिक है। इसे हम आगे पीछे अच्छे से टैग करते हुए आएंगे, ऐसे। ऐसे। अब आता है हमारा पल्ले का हिस्सा। पल्ले के हिस्से को हम ऊपर करेंगे और फिर हम पीछे के साइड, हमेशा बताती हूँ घुटने से नीचे रखना चाहिए, ठीक है। अब मोस्टली मैं बताती हूँ आप लोगों को कि हमें साड़ी की बॉर्डर ऐसे पहनना चाहिए। आज मैं आप लोगों को कुछ अलग बताऊंगी। आज मैं बताती हूँ कि हम अपनी डायरेक्ट प्लेट्स बनाएंगे। ऐसे ये जो हमारा है, इस हिस्से को हम अपने पल्ले को निकालेंगे, इसे नीचे करेंगे और इसे हम ऐसे ही छोड़ देंगे, ठीक है। हम अपने प्लेट्स को ठीक करेंगे। ऐसे किया। अपनी लंबाई चेक करेंगे। जैसे कि हमेशा बताती हूँ कि पैर हमें दिखाई नहीं देनी चाहिए, ठीक है। ये ऐसे। इसे हमने छोड़ दिया था, ऐसे ही रहेगा। इसे हम टैग करेंगे प्यार से, स्मूथली। जो हमारी बची हुई साड़ी है इसको हम फोल्ड करेंगे। अब ये जो हमारा हिस्सा है इसे हम ऐसे ही कमर से लेते हुए जाएंगे। हमारी बॉर्डर है साफ दिखनी चाहिए और इसे हम ये ले लेंगे। ये तो था हमारा फ्री पल्ला, ठीक है, जो हमने बॉर्डर के साथ लिया। था हमारा फ्री पल्ला जो हमने बॉर्डर के साथ लिया था। ठीक। अब मैं आपको बताती हूँ दूसरा स्टाइल। ये हम बॉर्डर से ऐसे आए थे, अब ये हमारी बॉर्डर से ऐसे आएगी। यहाँ एक हम पिन अप करेंगे। ऊपर से करो या अंदर से करो, ये हो गया। अब ये लेंगे और जो हमारा ये कॉर्नर है, अब इससे हम प्लेट्स बनाएंगे। हम अपनी प्लेट्स को, पतली पतली प्लेट्स को रख के इसे हम ऐसे सेट करेंगे।
ठीक है। इसे हम यहाँ सेट करेंगे। देखते हैं हम यहाँ लगाएंगे। और एक पिन हम यहाँ लगाएंगे। बहुत ध्यान से हमें प्लेट्स को बनाना है। ऐसे एक हमारी छोटी सी प्लेट बनेगी यहाँ, इसको हम पिन अप करके सेट करेंगे। एक छोटी सी पिन लगाएंगे ऐसे। अब ये हमारा हिस्सा है। अब ये हमारी प्लेट्स बनेगी, ठीक है। प्लेट्स को हम ऐसे टाइट करके भी बना सकते हैं, और एक और स्टाइल मैंने बताया था वो भी कर सकते हैं। ये ऐसे सेटिंग करेंगे, और ये एक एक हम टाइट फिटिंग करेंगे। ऐसे एक पिन हम यहाँ लगाएंगे, ठीक है। अब हम अपनी प्लेट्स बनाएंगे। प्लेट से हम थोड़ी बड़ी बड़ी बनाएंगे, ठीक है। लास्ट वाली थोड़ी सी हम बड़ी करके रखेंगे। इसे हम लेंगे, एक एक प्लेट को हम ठीक करेंगे, ठीक है। और इसे हम अंदर टक करेंगे, ठीक है। जो हमारी बची हुई साड़ी है इसको हम यहाँ टक करेंगे। देख सकते हो हमारी जो ये प्लेट्स है और हमारी ब्लाउज की जो लेयर्स है वो हमारी एकदम स्मूथ और इक्वल आ रही है।
अगर ये ज़्यादा फैल रही है तो आप इसको एक यहाँ भी पिनअप कर सकते हो, ओनली साड़ी में। आप देख सकते हो वाटरफॉल साड़ी, ऐसे आपको ट्राई करना है। और जो हमारा ये पीछे का हिस्सा है इसे भी हम यहाँ ले, इस लेयर को पकड़ के हमें अपने ब्लाउज के साथ, ये जो हमारी ब्लाउज है ब्लाउज के साथ इसको यहाँ पकड़ के पिनअप करना, ठीक है, देख सकते हो। और साड़ी की सुंदरता बढ़ाने के लिए आप इसके साथ अपने कमर पे सुंदर सी ये भी लगा, ये ऐसे। तो आपको मेरी वीडियो कैसी लगी? लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करना और कमेंट भी करना, ट्राई ज़रूर करना, और अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब ज़रूर करना। थैंक यू।